अक्सर हम कंप्यूटर में टाइप करते हैं तो उसमें एक कीबोर्ड होता है। उस कीबोर्ड से हम टाइप करते हैं तो काफ़ी स्पीड से कंप्यूटर में टाइप हो जाती है। लेकिन मोबाइल में कोई कीबोर्ड नहीं होता और जो कीबोर्ड मोबाइल का होता है उससे टाइप करने में काफ़ी टाइम लगता है और काफ़ी मेहनत लगती है। आज मैं आपको एक तरीका बताता हूँ जिसके द्वारा आप मोबाइल में कीबोर्ड अटैच कर सकते हैं। जो मोबाइल 2015-16 के आसपास आए थे उसमें OTG लगाने के बाद कीबोर्ड अटैच हो सकता था, लेकिन उसके लिए हमें एक सेटिंग करनी पड़ती थी। उसके लिए वो सेटिंग बॉक्स में जाके OTG कीबोर्ड को अनेबल करना पड़ता था जिससे उससे टाइप हो सकती थी। लेकिन जो आजकल जो 2020 के बाद मोबाइल एंड्रॉयड मोबाइल आ रहे हैं उनमें OTG कनेक्शन अनेबल होता है जिससे हम उसमें पेन ड्राइव लगा सकते हैं और माउस लगा सकते हैं और कीबोर्ड लगा सकते हैं। और आज मैं आपको OTG के द्वारा कीबोर्ड से टाइप करके दिखाता हूं मैं आपको। इसके लिए हमें एक OTG की ज़रूरत पड़ेगी जो OTG बाज़ार में 30 रुपये से लेके 50 रुपये तक आती है। एक OTG आती है जो 30 रुपये की होती है, उसमें डाटा स्पीड स्लो होती है। 50 रुपये वाली OTG में डाटा स्पीड अच्छी होती है। तो आप देख रहे हैं यह एक मेरा C टाइप का OTG कनेक्शन है। इस OTG में मैं आपको इस कीबोर्ड की वायर को अटैच करके दिखाऊंगा। इसको अटैच करने के लिए इसके पीछे वाले स्लॉट में इसके कीबोर्ड की पिन को एंटर कराते हैं। जो पुराने मोबाइल हैं उनमें सेटिंग बॉक्स में जैसे ही हम उसमें कीबोर्ड लगाते हैं तो उसमें बॉक्स खुलता है। उसके द्वारा हम एडिशनल सेटिंग में जाके उस कीबोर्ड को एक्टिव कराते हैं, अनेबल करते हैं। लेकिन इस मोबाइल में इसकी ऐसी कोई नहीं हो पड़ेगी ज़रूरत। और जैसे ही हम कीबोर्ड को अटैच कराएंगे उसमें एक बीप की साउंड आएगी। इसका मतलब है कि हमारा कीबोर्ड एक्टिव हो गया है। अब देखिए, मैं इसमें कीबोर्ड अटैच कराने की कोशिश करता हूं। आपको पता चल जाएगा कि कीबोर्ड से भी स्पीड से भी टाइप हो सकती है और कीबोर्ड से आप हिंदी में भी टाइप कर सकते हैं और मोबाइल के साथ माउस भी लगाया जा सकता है, पेन टाइप भी लगा सकती है। एक साथ ये तीनों लगाया जा सकता है। इसके लिए मैं बाद में वीडियो बनाऊंगा। आज मैं सिर्फ आपको कीबोर्ड से अटैच करके दिखा रहा हूँ, इंग्लिश में टाइप करके दिखा रहा हूँ। हिंदी की टाइप के लिए आप मेरी दूसरी वीडियो देखना जिसमें मैं हिंदी में आपको टाइप करना सिखाऊँगा। अब देखो मेरा ये कीबोर्ड अटैच हो गया है। अब जैसे ही अब मेरा कीबोर्ड अटैच हुआ, जो कीबोर्ड उसका था, विंडो मोबाइल का था, वो डिसेबल हो गया। और अब मैं यहाँ पे आपको टाइप करके दिखाता हूँ वर्ड, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, जिसके लिए मैंने देखो वर्ड टाइप किया और वर्ड टाइप हो गया। अब ऊपर मैंने वर्ड फाइल को खोल लिया। अब देखिए ये मेरा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड खुल चुका है। अब इस माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जाके मैं इस प्लस के साइन पे क्लिक करके एक नया ब्लैंक डॉक्यूमेंट खोलता हूँ। ये मैंने ब्लैंक डॉक्यूमेंट खोल लिया। अब मैं इसमें देखो ये ब्लैंक डॉक्यूमेंट खोला। अब मैं इस पर टाइप करके दिखाता हूँ। इसके लिए मैं टाइप करता हूँ इंडिया गॉट इंडिपेंडेंस ऑन 15 अगस्त 1947। इसके लिए मैं सबसे पहले इसमें इंडिया टाइप करता हूँ। देखो आप देखो INDIA कीबोर्ड से टाइप किया। अब आप ऊपर वहाँ देखिए माउस वहाँ पे कि मोबाइल में वहाँ पे इंडिया आपको दिखाई दे रहा है, ये इंडिया। अब मैं यहाँ पे इंडिपेंडेंस टाइप कर रहा हूँ। आपको देखो ये मोबाइल में ये टाइप हो रहा है कीबोर्ड से इंडिपेंडेंस, ये टाइप हो गया इंडिपेंडेंस। इस समय मैं ये कीबोर्ड से टाइप कर रहा हूँ। ये मेरे आप देख रहे हैं मोबाइल में मैंने कोई भी मोबाइल का कीबोर्ड खोला हुआ नहीं है, ये कीबोर्ड से टाइप हो रहा है। जिस समय अटैच हुआ था ये कीबोर्ड, उस समय इसमें बीप की साउंड आई थी। इसका मतलब ये है कि ये हमारा अनेबल है कीबोर्ड। अब मैंने ये पूरा लिख दिया है इसमें, यहाँ पे इंडिया गॉट इंडिपेंडेंस ऑन 15 अगस्त 1947। आप देख रहे हैं ये इंग्लिश में टाइप हुआ। हिंदी के टाइप के लिए दूसरी वीडियो देखें। अब मैंने आपको यहाँ पे ये टाइप किया। अब मैं आप देखिए ये मेरा कीबोर्ड है और ये कीबोर्ड की वायर OTG कनेक्शन के साथ अटैच है। अब ये आप यहाँ पे देख रहे हैं।
मोबाइल से माउस भी अटैच हो सकता है और पेन ड्राइव तो लगी जाती है। आजकल के सभी मोबाइल में पेन ड्राइव अनेबल आती है। अब देखिए, मैंने इसमें बैक पोर्शन के बैक की दबाया, बैक की दबाने से हुआ और ये मैं एरो की से इसके ऊपर आगे पीछे जा रहा हूँ। देखो, मैंने एरो की से मैं इंडिपेंडेंस के पास आया या इंडिया के पास आया और उसके बाद अब मैं आपको एंटर की दबाना दिखाता हूँ कि एंटर की से हो रहा है। ये एंटर की दबाया इंडिपेंडेंस के बाद, ये एंटर की दबाने से नीचे हो रहा है। और मैंने बैक की दबाई, ये ऊपर, फिर दोबारा एंटर की दबाई तो ये ऊपर नीचे हो रहा है। अब मैं आपको डिलीट करके दिखाता हूँ और एंटर की का दिखाता हूँ कि कीबोर्ड काम कर रहा है या नहीं कर रहा। अब देखो, ये एरो की से मैं इधर आ गया आपके पास 15 अगस्त के बाद। ये 15 अगस्त के बाद एंटर की दबाया, 15 अगस्त नीचे हो गया और फिर ये अगस्त के पास बटन एरो एंटर किया तो ये नीचे हो गया। अब ये मैंने देखो नम लॉक खोला है, नम लॉक खोलता, ये देखो लाइट जोड़ गई इसकी नम लॉक की। अब नम लॉक भी काम कर रहा है यहाँ से। अब ये नम लॉक मैंने बंद कर दिया अब। और अब ये देखो टैप की, अब टैप की से मैं इसको आगे पीछे सरका रहा हूँ। टैप की से सरक रहा है, देखो ये आप देखिए, ये 15 अगस्त 1947 टैप की से सरक रहा है। और बैक की से मैंने आपको इस तरह हम इंग्लिश में टाइप कर सकते हैं। इस तरह आप मोबाइल को कीबोर्ड से अटैच कर सकते हैं और कीबोर्ड से टाइप कर सकते हैं ताकि आपकी स्पीड प्राप्त हो सकें। कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल को देखने के लिए धन्यवाद।